वेलकम बैक गाइज। आज की हमारे एक न्यू धमाकेदार वीडियो में और हम आप लोग के लिए एक न्यू कंटेंट लेके आ चुके हैं और इसमें काफी ज्यादा आपको मजा आने वाला है क्योंकि हम आज करने वाले हैं कुछ धमाकेदार एक्सपेरिमेंट। सो गाइज फटाफट वीडियो करते हैं स्टार्ट। और गाइज चैनल पे नया है प्लीज चैनल कर दो गाइज सब्सक्राइब, जिससे ऐसी अमेजिंग अमेजिंग हम आप लोग के लिए वीडियो बनाते रहें। और गाइज प्लीज वीडियो कर दें लाइक और गाइज प्यारा सा कमेंट। सो गाइज फटाफट स्टार्ट करते हैं वीडियो। सो गाइस सिंपली हम हमारे बोरवेल के गड्ढे के पास आ चुके हैं और गाइस मेरे पास है एक ब्लूटूथ स्पीकर। गाइस ये ब्लूटूथ स्पीकर को मैं डालने वाला हूँ इस बोरवेल के गड्ढे के अंदर। गाइस फिर देखूंगा कि हमारा ब्लूटूथ स्पीकर अंदर बजता है या फिर नहीं किया है गाइस। मैं अभी उसको ऑन करके आपको चला के दिखा दूंगा। बिल्कुल वर्किंग कंडीशन का ब्लूटूथ स्पीकर है और इसको हम डालने वाले हैं इसके बोरवेल के गड्ढे के अंदर। और गाइस इसमें एक दिक्कत ये है कि हम गाइस ब्लूटूथ स्पीकर को एक लिमिटेड डिस्टेंस तक डालेंगे क्योंकि गाइस बोरवेल के गड्ढे के अंदर पानी है और गाइस ये ब्लूटूथ स्पीकर बोरवेल गड्ढे के अंदर जाएगा और पानी में खराब हो सकता है। इसलिए गाइस हम इसको लिमिटेड डिस्टेंस तक डालेंगे और गाइस फिर इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके और फिर गाने बजा के आपको मैं दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में बन रहे हैं, वीडियो को फटाफट लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर दें। आपका ब्लूटूथ स्पीकर जाएगा इसके अंदर। देखिए गाइस हमारा ब्लूटूथ स्पीकर बिल्कुल वर्क कर रहा है। देखिए गाइस आपको आवाज सुनकर गाइस मैं इसको इसमें सिर्फ गाइस म्यूजिक प्ले कर सकता हूँ क्योंकि इस सॉन्ग में कॉपीराइट लग जाएगा। देखिए एक बार गाइस फिर से आप म्यूजिक सुन के देखिए। गाइस हमारा जो ब्लूटूथ स्पीकर है बिल्कुल वर्किंग कंडीशन में है गाइस। अब हम इसको जमीन के अंदर बजाने वाले हैं। गाइस अब ये जमीन के अंदर जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। गाइस कनेक्ट भी हो चुका है। सो गाइस हमारा ब्लूटूथ स्पीकर इस बोरवेल गड्ढे के अंदर जाने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं हमने इसमें एक जुगाड़ लगा के इसको पूरा बांध दिया है और गाइस इसको बांध दिया है और अब इसको हम बोरवेल गड्ढे के अंदर डालने वाले हैं। और गाइस फिर हम इसमें आवाज टेस्ट करेंगे क्या हमारा ब्लूटूथ स्पीकर अंदर जाके बजेगा और हम तक आवाज आएगी। क्या गाइस हमको आवाज स्लोली सुनाई देगी या फिर गाइस बहुत ज्यादा तेज सुनाई देगी। गाइस वही टेस्ट करने हम लोग उसी को चीज को टेस्ट कर रहे हैं, वो भी आपके साथ में। तो इस वीडियो को पूरी देखें। बंद करो। तो गाइस हम इस ब्लूटूथ स्पीकर को अंदर डाल रहे हैं। बंद करो। ठीक है हमारा ब्लूटूथ स्पीकर अंदर जा रहा है गाइस। सो गाइस सिंपली हमारी बोरवेल गड्ढे के अंदर हमारा स्पीकर जा चुका है। आप देख सकते हैं गाइस हमने इसमें यहाँ पूरे में वो कस दिया है एसी को और जिससे हमारा स्पीकर अंदर है। और गाइस अब मैं इसमें बजाने वाला हूँ म्यूजिक और देखने वाले हैं गाइस कि इसमें से म्यूजिक हम तक आवाज आती है या फिर नहीं। गाइस मैं म्यूजिक ऑन कर रहा हूँ। सो गाइस हमारा ब्लूटूथ स्पीकर जमीन के अंदर जा चुका है। आप गाइस देख सकते हैं हमने इसमें यहाँ पर ब्लूटूथ स्पीकर को बांध दिया जिससे गाइस वो ज्यादा अंदर ना जाए, गिरे ना। सो गाइस अब मैं इसमें करने वाला हूँ गाइस म्यूजिक प्ले। सो गाइस अब देखिए मैं इसमें म्यूजिक प्ले कर रहा हूँ गाइस, क्या होगा, हम तक आवाज आएगी या फिर नहीं। देखते हैं गाइस मैं म्यूजिक प्ले कर रहा हूँ। ओ गाइस अब देख सकते हैं ऑडियो काफी क्लियर आ रही है। देखिए गाइस जमीन के अंदर ब्लूटूथ स्पीकर होने के बाद गाइस आवाज इतनी क्लियर आ रही है गाइस। मुझे लग रहा था कि हम तक आवाज आएगी नहीं गाइस, लेकिन गाइस जैसे अपन गाइस ऊपर आवाज सुनते हैं ना गाइस ब्लूटूथ स्पीकर से, तो इतनी तेज नहीं आती जितनी गाइस जमीन के अंदर आ रही है। गाइस एक बार मैं फिर से आपको प्ले करके दिखाता हूँ। देखिए गाइस गाइस काफी तेज आवाज आ रही है। वो गाइस मजा ही आ गया गाइस, हमारा एक्सपेरिमेंट जो है काम कर गया गाइस। मुझे लग ही रहा था गाइस आवाज हमारी काफी तेज आएगी जमीन के अंदर से क्योंकि गाइस वो एक राउंड शेप में है। वो गाइस मजा ही आ गया। म्यूजिक बंद करते थे गाइस, काफी क्लियर आवाज आ रही है गाइस जमीन के अंदर होने के बाद भी, क्योंकि हमने गाइस एक रेंज पे रखा है उस ब्लूटूथ स्पीकर का, अंदर भी नहीं डाला क्योंकि गाइस ब्लूटूथ फिर सिग्नल छोड़ रहा था। इसलिए गाइस हमने उसकी ब्लूटूथ की रेंज में रखा है गाइस। सो गाइस अब उसको बाहर निकालते हैं और देखते हैं कुछ उसमें गड़बड़ी तो नहीं हुई। सो गाइस सिंपली हमारा ब्लूटूथ स्पीकर बोरवेल गड्ढे के अंदर से बाहर आ चुका है। और गाइस मैंने जैसे सोचा था वैसा उससे काफी डिफरेंट हुआ। मुझे लग रहा था कि गाइस अंदर से आवाज, क्योंकि जमीन के अंदर होने के बाद उसमें आवाज नहीं आएगी, लेकिन गाइस आवाज काफी क्लियर काफी तेज आई।